योगी राज भगवान श्री कृष्ण को आज हमारे हिंदू समाज के कथाकार और गायक छलिया मनिहारा और मां कंचोर के नाम से संबोधित करते हैं, और किसी शराबी नशेड़ी गजेड़ी को भगवान श्री कृष्ण की वेशभूषा पहनाकर और अश्लील गानों के साथ किसी के स्वागत में खड़ा कर दिया जाता है। अरे मैं तो ये कहता हूं कि भगवान श्री कृष्ण के चरित्र जैसा या उनके जैसा दिखने जैसा कोई ऐसा दुस्साहस नहीं कर सकता। आज हमारे छोटे और बड़े पर्दे के कलाकारों ने भगवान श्री कृष्ण के चरित्र को इस तरीके से परिभाषित किया है कि मानो कि वो सिर्फ यहाँ पे नाच गाना करने के लिए मृत्यु लोक पर अवतरित हुए हैं। मुझे एक बात समझ नहीं आती, उनके लिए गाना गाया जाता है कि मनिहारे का भेष बनाया, श्याम चूड़ी बेचने आया। कितना सोचनीय विषय है कि भगवान योगी राज श्री कृष्ण, उनके पास कोई धंधा ही नहीं बचा, कोई बिजनेस ही नहीं बचा, सो उनको चूड़ियां बेचनी पड़ी। अरे मूर्खो, जिस योगी राज भगवान श्री कृष्ण ने बचपन जिया तो ऐसा जिया कि कोई इसकी कल्पना नहीं कर सकता, जिसने जवानी में दुनिया के सामने प्रेम और शांति का ऐसा संदेश दिया और रणभूमि में अर्जुन को गीता जैसा उपदेश दे रहा। उसने स्वयं कहा है कि यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। अर्थात हे अर्जुन, जब जब हमारे देश में धर्म की हानि होगी, अधर्म का बोलबाला होगा, और हमारे यहाँ हमारे भारतीय समाज में जब जब धर्मात्मा पुरुषों को परेशान किया जाएगा, तब तब मैं धर्म की स्थापना के लिए और युगों युगों से जन्म लेता आया हूं और जन्म लेता आता रहूंगा। और ऐसे योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण के बारे में हम कैसी कैसी सोच रखते हैं, और इस नीच हरकत में किसी अन्य मजहब का कोई व्यक्ति नहीं है, सिर्फ और सिर्फ हमारे सनातनी हैं। उनको सनातनी होने पर शर्म आनी चाहिए कि हमारे योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण के बारे में ऐसे ऐसे अभद्र व्याख्यान किए जाते हैं और हम उनको आराम से सुनते रहते हैं। मैं तो ये कहता हूं कि आज हमारा जो हिंदू समाज जातियों में बंट रहा है और जातिगत भेदभाव हमारे अंदर उत्पन्न हो रहा है, हम अपने हिंदू समाज के भाइयों को आपस में बांट रहे हैं। मैं तो ये कहता हूं, सुधर जाओ, नहीं आगे ना तो आप रहोगे ना आपका धर्म रहेगा। और मैं तो यहां तक कहता हूं कि ऊंच नीच का भाव मिटाओ तुम, अपनों को गले लगाओ तुम, और जाति पात का भेद मिटाकर अपना धर्म बचाओ तुम, अपना धर्म बचाओ तुम।